आज हम पोर्टुलाका या 10 ओ क्लॉक की बात करेंगे, जिसे आम भाषा में 10 बजिया भी बोला जाता है। ऐसे तो बिना खाद के भी इसमें भर भर के फूल आते हैं, लेकिन अगर आपके पौधे में अच्छे फूल नहीं आ रहे हैं, तो इसमें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद डाल दीजिए। ऊपर से खाद डालने में प्रॉब्लम होती है, इस कारण हम आपको एक ट्रिक बता रहे हैं। 1 लीटर पानी में थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए और इसको ऐसे ही एक दिन छोड़ दीजिए। अगले दिन आपका यह बेहतरीन लिक्विड खाद बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसे पौधे में डाल